हेलो मिस्टर गोपाल, आपको कोई याद कर रहा है? गोपाल जी, अगर आपके पास 1 मिनट का समय हो तो प्लीज अपना फोन रिसीव कर लीजिए ना। मिस्टर गोपाल, क्या मेरी आवाज आपके कानों तक जा रही है? प्लीज फोन रिसीव कर लीजिए ना अपना। प्लीज पिकअप द कॉल मिस्टर गोपाल जी। प्लीज बात को समझिए, फोन उठाइए। गोपाल सर, प्लीज पिकअप द कॉल।